अस्सलामुअलैकुम। ज़िंदगी बहुत हसीन है अगर इसमें हमारा मकसद सिर्फ़ अल्लाह को खुश करना है तो। और ज़िंदगी बहुत तकलीफ़देह है अगर इसमें हमारा मकसद सिर्फ़ हमें अपना आप खुश करना है तो। इसलिए हमें सिर्फ़ यही सोचना है कि हमें अपने रब को कैसे राज़ी करना है, क्योंकि अगर रब राज़ी होता है तो हमें वो हर चीज़ मिल जाती है जिसकी हम ख्वाहिश करते हैं।